एक तोता समुंदर के किनारे बैठकर नारियल का जूस पी रहा था। तभी उसकी नजर रेत पर पड़े एक छोटे से कछुए के बच्चे पर पड़ती है। तोता उसे प्यार से उठाकर अपने घर ले आता है और रोज उसे ढेर सारा खाना खिलाता है। कुछ ही दिनों में वो छोटा सा कछुआ बहुत बड़ा हो जाता है और उसे देखने दूर दूर से गांव वाले आने लगते हैं। लेकिन एक दिन अचानक कछुआ बीमार पड़ जाता है और धीरे धीरे उसकी सांसें रुकने लगती हैं। ये देखकर तोता जोर जोर से रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब किया ही नहीं था।